Welcome in the online class, students. In the previous lectures of plant pathology, we have studied about the diseases caused by fungi. And in this lecture, we will cover the disease named as ring rot of potato, which is caused by Clavibacter michiganensis subspecies Cepidonicus. So, what is bacterial ring rot? As I have told, bacterial ring rot causing agent is Clavibacter michiganensis Pethovar Cepidonicus. It is one of the most feared diseases of the potato industry, particularly for seed producers. Seed in the case is itself potato. In the course of agriculture, in the field of agriculture, whatever we use for propagating a particular plant is termed as seed. It is not necessary that particularly we are saying a seed as a seed, you know, anything that it could be a twig, it could be a fruit itself, it could be a tuber, anything can be termed as seed if you are using it for the purpose of propagating crop. So this pathogen can spread quickly through a crop or property, which usually results in serious losses. Ring rot causes a vascular wilt in the above ground part of the potato plant. With this discoloration and loss of texture, consistency noted in infected tuber, losses of up to 50% of the crop have been noted in severe infections. You may observe the case here in this image. Symptoms. So this disease causes plants to wilt. Means it appears like it has a very reduced supply of water. But you are more likely to come across symptoms in tubers. After symptoms, लेकिन हमें tubers नहीं मिलते हैं. So जो पहला symptom होता है, एक soft cheese like coating appear होती है in the vascular ring of the tuber. So that is why we termed it as a ring rot. In severe cases, this completely rots and the skin of the potato may crack. Sometimes potato ring rot can be confused by potato brown rot and the causal agent of which is Ralstonia solanis aerea. The two may be distinguished by a bacterial ooze that often emerges from the eyes and stem ends attachment of Ralstonia solanis aerea infected tubers. When this bacterial residue dries, soil may adhere to the tuber at the eyes. So potato eyes se jo hai wo oozing hoti hai in the potato brown rot. So how a pathogen works and what it is particularly, it is a short non-motile gram-positive rot bacterium. The species comprises of 5 defined subspecies: Clavibacter michiganensis subspecies insidiosus, Clavibacter michiganensis subspecies michiganensis, Clavibacter Clavibacter michiganensis subspecies Nebraskensis, Clavibacter michiganensis subspecies Cepidonicus, and Clavibacter michiganensis subspecies Tessellarius. The diagnostic test for the pathogen includes isolation onto selective media, consideration of the type of host infected, and the use of specific PCR primers are used to distinguish the subspecies. Particularly, origin of the pathogen is very difficult to be known, but as early as we can detect it, so ring rot of potato was first described in Germany in 1905, whereas in 1932 the disease was reported in Norway, and it was known to be present in Sweden prior to 1956 when it was widespread in seed and wheat potatoes. Further, France mein report hui in 1934. काफ़ी अरसे तक इसे ये समझा जाता रहा वहाँ पे कि ये वैस्कुलर विल्ट है, ये वर्टिसिलियम विल्ट है. 1940 में इट वॉज रिपोर्टेड इन रशिया.
In Great Britain, it was reported in 2003, but in Britain, it has been very much in control, almost eradicated. In 1931, it was reported in Canada, in the province Quebec, and in 1937 to 1938, it was known to exist in province of Alberta, Manitoba, Nova Scotia, Ontario, Prince Edward Island, and Saskatchewan, and in 1943, it was reported in British Columbia. In the USA, it was reported from Maine in 1932, and by 1939, the disease had been reported from 27 states. So you can see in a very lesser years, it has been, it was widespread. It spread through 27 states, and by 1948, from 45 states of USA. So its spread is very much easier, you can say. It spreads largely via infected seed potato tubers. Ringworm can pass through one or more feeding generations without causing symptoms, and latently infected tubers are an important means of spreading the disease. Latently infected tubers means the tubers which are not showing any symptoms, but yes, casual agent is present in them, but in a small amount. That is why symptoms are not appearing. So when the infected, then these infected tubers which are latent, these are infected but without any symptom. When these are further being used for planting for agriculture purpose, again the crop you are producing is again infected. So this is a very much casual cause of spreading the disease. In laboratory tests can detect latent infection in a sample, but small samples may raise low levels of infection. Direct contact can spread infection from disease to healthy tubers, particularly if the latter are damaged. You may simply understand that if a cutted or infected tubers, उसमें से oozing out हो रही हो, cut लगा हो किसी भी तरीके से, और वो ही tuber जो है वो उसका जो oozing है, जो pathogen है वो touch करे किसी healthy tuber को, और by any chance via any cut or via epidermis cracking अंदर enter हो जाए healthy tuber के, तो infection इस तरीके से spread हो जाएगा by with a great ease. Cutting, grading, and handling of seed tubers is an ideal means of spreading ringworm within and between potato stalks. Bacteria can survive for at least a month on machinery, and much longer if the machinery dries rapidly and is kept under dry conditions after contamination. Why in the dry condition it can be saved or it can survive for longer time period? Because the slime surrounding the bacteria dries up quickly. If it dries up too quickly, the bacterial spores will be saved in that dried slime. So आप ये समझ सकते हैं कि hard किस्म की coating बन जाएगी उस bacteria के spores की, तो यहाँ पे bacteria could get, so bacteria will survive. Sharing equipment and machinery that is used to harvest, grade or process seed and rear potatoes therefore poses a very high risk of cross infection between different growers. तो मशीनरी के थ्रू जिन भी चीज़ भी चीज़ से हम हैंडल कर रहे हैं अपनी क्रॉप को, उस चीज़ का सैनिटाइज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसके थ्रू आराम से इन्फेक्शन फैलता है. हमने एक इन्फेक्टेड प्लांट को कट किया और मशीन से, और उसी मशीन को हमने किसी हेल्दी प्लांट पर टच किया, तो ऑब्वियसली इन्फेक्शन विल स्प्रेड. सो द बैक्टीरिया सर्वाइव्स मच लेस वेल अंडर मॉइस्ट कंडीशन में अच्छा नहीं सर्वाइवल होता, ड्राई कंडीशन में अच्छा सर्वाइवल होता है. बैक्टीरिया कैन ऑल्सो सर्वाइव एंड रिमेन इन्फेक्शियस for several years in potato bags, boxes, store walls, कोई भी चीज़ जिसे आप storage purpose के लिए use कर रहे हैं वहाँ पर बहुत लंबे तवील अरसे के लिए, even for years it can survive. Although these are not the main means of disease transmission, it can make eradication of the disease very difficult. The bacterium is able to overwinter in the soil, usually in association with groundkeepers, simply means unharvested potatoes from the previous crop. तो इनके अंदर जो है वो आराम से सर्वाइवल हो जाता है. इन्फेक्टेड ग्राउंड कीपर्स लिफ्टेड विद एन अदरवाइज क्लीन सीड और वेयर क्रॉप कैन इन्फेक्ट द क्रॉप. कंटेमिनेटेड पोटैटो वेस्ट इज अनदर पॉसिबल सोर्स ऑफ इन्फेक्शन. रिंगरॉट इन कंट्रास्ट टू ग्राउंड रॉट इज नॉट नोन टू स्प्रेड लॉन्ग डिस्टेंस बाय वाटर. तो ये पानी के थ्रू इतना नहीं फैलता है. पैथोजन कैन सर्वाइव इन वाटर फॉर मोर देन अ मंथ, बट देयर इज नो नोन एक्वाटिक वीड होस्ट टू बिल्ड अप इनोकुलम लेवल्स. पानी के अंदर ऐसा कोई होस्ट अभी तक नहीं पाया गया जो कि इसके इनोकुलम लेवल को, इन्फेक्शन को बढ़ा सके. तो ऑन इट्स ओन इट कैन सर्वाइव फॉर अबाउट अ मंथ, बट फॉर अ लॉन्गर सर्वाइवल पीरियड हमने पानी को इतना अच्छा मीडियम नहीं पाया इसके सर्वाइवल के लिए.
There is, however, clear evidence that contaminated wash water from infected tubers, lots can transmit the pathogen to subsequent lots washed in same water. लेकिन अगर जैसे कि साइमल्टेनियसली बहुत सारी वॉशिंग हो रही है, एक लॉट वॉश हुई और वही पानी जो है वो वही इन्फेक्टेड ट्यूबर्स वाला वाटर जो है वो टच किया न्यू ट्यूबर्स हेल्दी ट्यूबर्स के ऊपर, तो ऑब्वियसली इन्फेक्शन विल ट्रांसमिट. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग इट वेल. प्रोसीड करते हैं फर्दर. So how the disease cycle occurs or disease or infection spreads? Wounds are necessary for ringrot bacteria to penetrate and infect seed potatoes. A single droplet of juice can contain millions of bacterial cells, as everyone knows that bacteria are very much smaller in size. Thus, potato seed cutting operations are the major avenue by which this pathogen is spread. तो जो भी कटिंग नाइव्स हैं, जो भी हम हमारा कटिंग मटेरियल है, जो भी मशीनरी हम यूज़ करते हैं, वहाँ से जो इन्फेक्शन जो है वो आसानी से फैलता है, क्योंकि ड्यूरिंग हैंडलिंग मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो हैंडलिंग एरर ऑब्वियसली होता है. तो कभी पोटैटो पे कट लग गया या हमारी क्रॉप के ऊपर ही प्लांट लीव्स रप्चर हुए कहीं भी, तो वहाँ से जो है फिर आसानी से उन कटिंग्स के थ्रू जो है वो ज़रा सा भी स्किन रप्चर हो गई तो आसानी से जो है इन्फेक्शन हो सकता है, क्योंकि बैक्टीरिया को पेनिट्रेट करने के लिए कोई बहुत बड़ा जो है वो कोई रास्ता नहीं चाहिए. इट कैन पेनिट्रेट वी आर वेरी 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 स्मॉल पॉइंट इवन. सो ड्यूरिंग द ग्रोइंग सीजन च्यूइंग इंसेक्ट्स सच एज कोलोराडो पोटैटो बीटल, बहुत सारे इंसेक्ट्स पिच एफिड एंड पोटैटो फ्ली बीटल कैन ट्रांसमिट द बैक्टीरिया फ्रॉम वन पोटैटो प्लांट टू अनदर. सो अगर हम इनका कंट्रोल कर लें अपने एनवायरनमेंट में इन पेस्ट का, तो भी हमारा जो है वो कंट्रोल अच्छा हो सकता है. यानी हम वेक्टर्स को कंट्रोल करें तो ऑब्वियसली पैथोजन कंट्रोल होगा, डिजीज कंट्रोल होगी. इन्फेक्टेड वुड वॉलंटियर पोटैटो प्लांट्स कैन सर्व एज एन इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनोकुलम. हाउ इट सर्वाइव्स? रिंगरोट बैक्टीरिया ओवरविंटर मेनली इन इन्फेक्टेड सीड पोटैटो ट्यूबर्स, जैसे कि हम जानते हैं, और ये अपने स्लाइम के अंदर, ड्राइड पॉलीसेक्राइड स्लाइम के अंदर जो है वो आराम से जो है वो बरसों तक रह सकता है, किसी भी जगह पे, जिस भी जगह पे आपने सेव रखे. ट्रक्स यहाँ पे आपने ट्रैवलिंग के लिए आपने एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसमिट किया, तो वो ट्रक्स के अंदर, गाड़ियों के अंदर, बॉक्सेस के अंदर, क्रेट्स के अंदर, बिन्स के अंदर, और इन द बैग्स के अंदर, स्टोरेज हाउसेस के अंदर, कहीं पे भी जहाँ पे भी कंटेमिनेशन लगेगी, ओजिंग उसकी लगेगी, वहाँ पे बैक्टीरिया जो है वो इट कैन सर्वाइव. और जब आप दोबारा उसी इन सब चीज़ों को इस्तेमाल करेंगे न्यू क्रॉप के लिए, न्यू जो है वो लॉट्स के लिए, सो इट कैन ट्रांसमिट. सो दैट इज़ वाई हैंडलिंग शुड बी वेरी मच नीट एंड क्लीन, एंड सैनिटाइजेशन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टूल टू कंट्रोल दिस बैक्टीरिया और दिस इन्फेक्शन. सो इट कैन सर्वाइव इन अ टेम्परेचर्स बिलो फ्रीजिंग. Cool and dry conditions promote long-term persistence, while repeated wetting and drying cycles decrease the ability of ringrot bacteria to survive in dried slime. So thus, potato storage facilities, equipment, other services that are under cover or protected from extreme outdoor weather especially must be cleaned and sanitized thoroughly in order to eliminate the bacteria. ऐसा नहीं करना चाहिए कि हमने इस्तेमाल किया चीज़ को फिर वैसे ही छोड़ दिया तवील अरसे के लिए. नहीं, it should be washed properly. ताकि सर्वाइवल जो है वो ना हो बैक्टीरिया का. लेटेंसी, व्हेन एवर ट्यूबर प्लांट्स और बोथ आर अफेक्टेड विद द रिंग रॉट पैथोजन बट डू नॉट शो सिम्टम्स, द इन्फेक्शंस आर रिगार्डेड एज बीइंग लेटेंट. सो लेटेंसी इज अ सिचुएशन वेयर द बैक्टीरिया एग्जिस्ट इन ट्यूबर बट द नंबर ऑफ बैक्टीरिया प्रेजेंट इज टू लो. इतना नहीं होता है तादाद बैक्टीरिया की कि जो इन्फेक्शन है वो तेज़ी से फैले. और जब तेज़ी से इन्फेक्शन नहीं फैलता विद इन द प्लांट और विद इन द ट्यूबर, तो फिर सिम्टम्स अपेयर नहीं होते हैं प्रॉपर. हाउएवर इन्फेक्शन इज देयर बट द एक्सटर्नल सिम्टम्स, विजिबल सिम्टम्स आर नॉट अपेयरिंग.
So the number of bacteria may increase to concentration to higher concentration that will cause severe damage in subsequent potato generation if the tubers are increased for seed. Means कि अगर हमने अगर वही infected tuber हमने लगा दिए तो obviously with the passage of time infection आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगा. आपने एक crop एक infected tuber plant किया, उस infected tuber में जितना भी infection था आगे आने वाली crop में उससे ज़्यादा होगा. और वही आपने दोबारा infected plant जब आपने दोबारा प्लांट किए इन्फेक्टेड सीड्स तो अब थर्ड जनरेशन में उससे ज़्यादा होगा. तो नंबर ऑफ द बैक्टीरिया कैन इंक्रीज जनरेशन आफ्टर जनरेशन. दिस इज कॉल्ड एज लेटेंसी. सो लेटेंसी कैन ऑल्सो बी द रिजल्ट ऑफ एनवायरमेंटल कंडीशन दैट आर अनफेवरेबल फॉर सिम्टम एक्सप्रेशन. लेट्स से इन्फेक्शन इज देयर एंड द नंबर ऑफ बैक्टीरिया आर इन कंसिडरेबल अमाउंट बट एनवायरमेंटल कंडीशन आर नॉट दैट मच फेवरेबल फॉर अपेयरेंस ऑफ सिम्टम्स. ऐसा होता है तो सिम्टम्स इतने प्रॉपरली अपेयर नहीं होते, हवा बैक्टीरिया का अमाउंट प्रॉपर होता है. फर्दर मोर लेटेंसी मे बी अ मैटर ऑफ द टाइमिंग ऑफ रिंग रोट सिम्टम एक्सप्रेशन. टाइमिंग जो है वो नहीं मैच कर पा रही है एनवायरमेंटल कंडीशंस के साथ सिम्टम अपेयरेंस की, तो भी सिम्टम्स अपेयर नहीं होते हैं. इन्फेक्शन होता है लेकिन सिम्टम्स नहीं आते हैं. इस वजह से जो है वो भी इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा फैल जाता है कि बार बार हम इन्फेक्टेड ट्यूबर्स ही बार बार प्लांट करते रहते हैं इन द फील्ड. It is common for symptoms to develop so late in the growing season that they are overlooked or are masked by natural plant senescence, maturity and death. यानी बार बार इतनी देर में सिम्टम अपेयर होता है, लेटेंसी ज़्यादा होती है कि इतना देर में सिम्टम अपेयर होता है प्लांट के ऊपर कि ऐसा लगता है कि शायद ये प्लांट नेचुरली ही डाई हुआ है, क्योंकि ऑब्वियसली आफ्टर इट्स ग्रोइंग सीजन प्लांट विल डाई ऑफ, उसका अपना एक सेनेसेंस होगा, एजिंग एंड डेथ. इसकी मैनेजमेंट कैसे करनी है? मैनेजमेंट में आप डिटेल से आप पढ़ेंगे मैनेजमेंट और सब जगह आपको सैनिटाइजेशन का ही जिक्र मिलेगा. किस तरह से वो हम देखते हैं अभी. वेन एवर रिंग रॉट इज डिटेक्टेड इन अ सीड लॉट द सीड लॉट शुड नॉट बी प्लांटेड. फर्दर इफ रिंग रॉट इज डिटेक्टेड ऑन अ फार्म एक्सटेंसिव सैनिटाइजेशन प्रोसीजर्स मस्ट बी एम्प्लॉयड टू रिमूव ऑल पोटेंशियल सोर्स ऑफ इनोकुलम एंड टू प्रोटेक्ट नॉन इन्फेक्टेड ट्यूबर्स एंड प्लांट्स फ्रॉम बीइंग कंटेमिनेटेड विद द बैक्टीरिया. तो जो भी नॉन इन्फेक्टेड ट्यूबर्स हैं उनका फेंकना, उनका डिस्कार्ड करना, प्रॉपर डिस्कार्डेशन एंड रिमूवल इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. सीड हैंडलिंग सैनिटेशन फॉर सीड हैंडलिंग ऑल ट्रैश लेफ्ट फ्रॉम प्रीवियस सीजन. जितनी भी चीज़ें आपने प्रीवियस सीजन में यूज़ की थी अगर आपको पता है, स्पेशली इफ़ यू नो दैट माई क्रॉप वॉज इन्फेक्टेड, देन यू शुड रिमूव ऑल द प्रीवियस यूज आइटम्स एंड प्रॉपरली डिस्कार्ड देम. उसके बाद जो है वो डिस्कार्डेशन के बाद जो चीज़ें आप डिस्कार्ड नहीं कर सकते, आपका स्टोरेज हाउस है, दीवारें हैं, फ्लोर हैं, गाड़ियां हैं, यू कांट डिस्कार्ड दीज थिंग्स. सो आपको उनकी अच्छी से सैनिटेशन बहुत ज़रूरी है. इट शुड बी थॉरली स्क्रब विद हाई प्रेशर वॉशर अंडर हॉट और सोपी वाटर देन रिंस्ड वेल आफ्टर वॉशिंग. अ डिसइंफेक्टेंट शुड बी स्प्रेड. सैनिटेशन फॉर सीड कटिंग ऑल सरफेसेस दैट सीड पोटैटोज कॉन्टैक्ट मस्ट बी सैनिटाइज्ड. टूल्स हैं, कंटेनर्स हैं, आपके कटिंग इक्विपमेंट्स हैं, कोई भी चीज़ है, उन सबकी सैनिटाइजेशन बहुत ज़रूरी है ड्यूरिंग द ड्यूरिंग कटिंग सीजन. एज अ रूल क्लीन एंड डिसइंफेक्ट सीड कटिंग इक्विपमेंट एटलीस्ट 3 times पर डे. चाहे आप एक सिंगल लॉटी हैंडल क्यों ना कर रहे हो, आप एटलीस्ट 3 times उसे ज़रूर सैनिटाइज करें ड्यूरिंग द होल डे. और अगर आप एक लॉट से दूसरी लॉट की तरफ जा रहे हैं, एक फील्ड से दूसरी फील्ड की तरफ जा रहे हैं, तब तो आपको लाजमी तौर पर सैनिटाइज करना ही है. वर्कर्स शुड ऑल्सो बी प्रोवाइडेड विद पर्सनल वॉशिंग फैसिलिटीज़. जो भी वर्कर्स हैं उनको उनके चेंजिंग फैसिलिटीज़ होनी चाहिए प्रॉपर, उनके जो है वो ओवरऑल्स उनको दिए जाने चाहिए, लैब कोट्स और वट एवर दैट कैन बी चेंज फ्रिक्वेंटली और सैनिटाइज कर सकें वो अपने हैंड्स एंड द हैंडलिंग एंड द थिंग्स दैट आर बीइंग प्रोवाइडेड टू देम. Seed lots from multiple sources should be stored with distinct separation between seed lots, both prior to and after cutting. तो lots जो है वो ज़रा separately रखनी चाहिए, बिल्कुल closed storage नहीं होना चाहिए. ऐसा ना हो कि एक lot infected है तो दूसरी भी infected हो जाए, तो थोड़ा distance रखना चाहिए. Sanitation during planting. Seed lots known to be contaminated with ring rot bacteria should never ever be planted. ये तो एक ground rule है, ठीक है, basic rule है. लेकिन सम टाइम जो है वो हमें सस्पेक्ट होता है कि शायद इन्फेक्शन है, शायद नहीं है. अगेन द केस ऑफ लेटेंसी के सिम्टम्स अपेयर नहीं है, तब भी आपको प्लांटेशन नहीं करनी चाहिए ऐसी लॉट्स की. डू नॉट प्लांट पोटैटोज इन अ फील्ड विद वॉलंटियर प्लांट्स एंड अ हिस्ट्री ऑफ द डिजीज.
जहाँ पे आपको पता हो कि इस फील्ड के अंदर वॉलंटियर पोटैटोज हैं, और यहाँ पे इस फील्ड के अंदर पहले इन्फेक्शन था, तो दोबारा वहाँ पे क्रॉप नहीं लगाइए, एटलीस्ट पुट द गैप ऑफ 2 ईयर्स इन द फील्ड. सीड फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेज शुड बी प्लांटेड सेपरेटली, नॉट कमिंगल और ब्लेंडेड विद गुड सैनिटेशन इक्विपमेंट टेकिंग प्लेस बिटवीन प्लांटिंग्स. मतलब आप एक जगह से सीड प्लॉट लिए, दूसरी जगह से सीड प्लॉट लिए, सो डो नॉट मिक्स दैम, प्लांट दैम सेपरेटली, ताकि अगर ऐसा ना हो कि एक आपकी लॉट एक सीड एक प्रोटोट्यूबर जो आपने खरीदे हैं, एक सीड लॉट जो आपने खरीदी है वो इन्फेक्टेड थी, तो ऐसा ना हो कि आपने सारों को मिक्स कर दिया, तो आपकी जो दूसरी हेल्दी ट्यूबर्स थे वो भी जब प्लांट ग्रो करें तो वो भी इन्फेक्टेड हो जाए. तो बचने के लिए इस कंडीशन से हमेशा सेपरेटली प्लांट करें. सैनिटेशन फॉर सीड पोटैटो फार्म्स, डिस्पोजल ऑफ इन्फेक्टेड ट्यूबर्स कैन बी अ डिफिकल्ट थिंग टू डू डिपेंडिंग ऑन द सर्कमस्टांसेस. ऑप्शंस इंक्लूडेड टेकिंग ट्यूबर्स टू अ कमर्शियल लैंडफिल्स, बर्निंग देम इन सम इंस्टेंसेस, और स्प्रेडिंग देम ऑन एन आइसोलेटेड नॉन पोटैटो प्रोडक्शन फील्ड वेयर देयर विल बी सेवरल साइकिल्स ऑफ फ्रीजिंग एंड थॉइंग. तो ऐसी जगह पर डालें जहाँ पे आपको पता है कि क्रॉप नहीं ग्रो करनी है हमें पोटैटो की फर्दर, या तो आप लैंडफिल में थ्रो कर दें. बर्निंग इज एन ऑप्शन टू. फर्दर जो है वो ट्यूबर्स कैन ऑल्सो भी डिस्पोज ऑफ बाई बरिंग एंड कवरिंग विद एटलीस्ट 2 फीट ऑफ सॉइल इन एन एरिया नॉट इंटेंडेड फॉर पोटैटो प्रोडक्शन. ऐसी जगह पे आप इन्हें बरी कर सकते हैं, दबा सकते हैं, जहाँ पे आपको पता है ज़मीन को हमें इस्तेमाल नहीं करना है फॉर एटलीस्ट 1 to 2 ईयर्स, और स्पेशली हमें पोटैटो प्रोडक्शन के लिए तो बिल्कुल ही नहीं करना. सो डिस्पोजल रूल्स फॉलो करना प्रॉपर बहुत ज़रूरी है, इक्विपमेंट्स की वॉशिंग बहुत ज़रूरी है, देन ऑल ऑफ दीज प्रोडक्शन सर्विसेज शुड बी क्लीन एंड सैनिटाइज. A seed potato crop should not be planted for at least 2 seasons in fields where ring rot has occurred. जहाँ पे ज़मीन में इन्फेक्शन हो चुका हो पहले जिस फील्ड के अंदर, वहाँ पे आप कम से कम 2 साल तक का पोटैटो फील्ड नहीं लगाएं. Where ring rot has occurred and strict control of volunteer potato plants and chewing insects must be maintained. यानी वैक्टर का कंट्रोल बहुत ज़रूरी है टू मिनिमाइज द चांस ऑफ द फर्दर इन्फेक्शन ऑफ बैक्टीरिया. आई होप स्टूडेंट्स यू हैव अंडरस्टूड दिस लेक्चर वेरी वेल. If there are any questions, you are welcome to ask, and good luck.